पिद्दी भर के दिखने वाले ये पक्षी बहुत ही इंटेलिजेंट और ताकतवर माने जाते हैं। इस पक्षी को अपनी रियल आवाज ही नहीं पता, क्योंकि ये जिस भी चीज की आवाज सुन ले सेम टू सेम उसी की कॉपी करने लग जाते हैं। दरअसल इनका नाम स्टारलिंग बर्ड्स है, जो होते तो हैं पिद्दी से भर के, लेकिन इनसे दुश्मनी कोई भी नहीं करना चाहता। अगर कोई भी बड़ा पक्षी इन पर हमला कर दे या करने की कोशिश करे तो ये तभी अपने दोस्तों को बुला लेते हैं, जो हजारों और लाखों की जनसंख्या में होते हैं। यहाँ तक कि अगर ये चाहे तो कितने भी बड़े जानवर या इंसानों की नींद हराम कर सकते हैं, क्योंकि ये हमेशा झुंड में और लाखों की संख्या में होते हैं। ये अपनी असली ताकत आसमान में दिखाते हैं कि ये कितने बड़े हैं और क्या क्या कर सकते हैं।